दोस्तों, ये लड़की फोन चलाकर रास्ते से जा रही होती है और बीच में ये कुत्ता लेटा होता है और इस लड़की के ठोकर लग जाती है और ये लड़की इस बेचारे कुत्ते को हड़काने लगती है। तभी ये लड़की रास्ते से जा रही होती है और ये चोर इस लड़की को धक्का देता है। ये लड़की पर्स उठाने लगती, तभी ये हरामी चोर से पैसे निकाल लेता है और ये चोर जाने लगता है। तभी ये सब कुत्ता देख लेता है और इस हरामी चोर पर हमला कर देता है। चोर डर के मारे पैसे छोड़कर भाग जाता है। तभी ये लड़की जेब में हाथ डालती है तो उसे पता चलता है कि इस पैसे गिर गए हैं। ये लड़की भागकर आती है तो ये कुत्ता पैसों की रखवाली कर रहा होता है और ये हरामी लड़की इस बेचारे कुत्ते को गुस्से से भगा देती है। बेचारा कुत्ता रोने लगता है, लेकिन अफसोस फिर भी इस कुत्ते को किसी ने लाइक नहीं किया।